ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନଟି ହେଲା ଯେ ତୁମ ଆଖପାଖରେ ଥିବା ବସ୍ତୁମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ପରସ୍ପର ପ୍ରତି ସମକୋଣରେ ରହୁଥିବା ବସ୍ତୁମାନଙ୍କର ତିନୋଟି ଉଦାହରଣ ଦିଅ। ସମକୋଣ ମାନେ ଏଇଟା ଯଦି ଭୂମି ହୁଏ ୟା ସହିତ ଲମ୍ବ ଭାବରେ ଥିବା ଆକାରଟିକୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା ନା ସମକୋଣ, ମାନେ ଲମ୍ବ ଆକାରର ଥିବ, ଏଇଟା ହେଲା 90 ଡିଗ୍ରୀ। ଏହିପରି ଭାବରେ ତମ ଆଖପାଖରେ କୌଣସି ବସ୍ତୁ ଦେଖୁଛ କି ଯାହାର କୋଣ ଏହିପରି ଥିବ? ଦେଖ, ତମେ ଘରର କୋଣ ଦେଖିଥିବ, ଘରର ଏଇଟା କାନ୍ଥ ହେଲେ ଏଇଟା ଚଟାଣ ସହିତ ଏଇ କୋଣଟି ସୃଷ୍ଟି ହେଉଛି, ତ ଏଇ କୋଣଟି 90 ଡିଗ୍ରୀ। 90 ଡିଗ୍ରୀ ତ ସେହିପରି ଝରକା, ଝରକାର ଏଇ ବାଡ଼ ସେଇଟା ହେଲା କ'ଣ 90 ଡିଗ୍ରୀ। ସେହିପରି ବହି, ତମେ ବହିର ଉପର, ବହିର ଏଇ ଧାର, ବହିର ପୃଷ୍ଠାର ଧାର, ତା'ପରେ ବହିର ତା'ର ଯେଉଁଟା ଯେଉଁ ବାଇଣ୍ଡିଂ ହେଇଥାଏ ସେଇ ଧାର, ଏଇଟା କେତେ ଡିଗ୍ରୀ ହେଉଛି? ନା 90 ଡିଗ୍ରୀ। ସେହିପରି ଲୁଡ଼ୁଗୋଟିର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଧାର ଗୁଡ଼ିକ କେତେ? ନା 90 ଡିଗ୍ରୀ। ଗୋଟେ ଧାର, ଦୁଇଟି ଧାର ମିଶିଲେ କେତେ ହେଉଛି? ଦୁଇଟି ଧାର ଯେଉଁ ବିନ୍ଦୁରେ ମିଶିବେ ସେଇ ବିନ୍ଦୁରେ କେଉଁ କ'ଣ ସୃଷ୍ଟି ହେବ? ନା 90 ଡିଗ୍ରୀ ସୃଷ୍ଟି ହେବ। ତା'ପରେ ଦେଖ ସମକୋଣ ହେବ। ତା'ପରେ ଦେଖ 6 ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନଟି, ଯେ ଟ୍ରାଫିକ୍ ପୋଲିସ ପୂର୍ବକୁ ମୁହଁ କରି ଠିଆ ହୋଇଛି, ଯଦି ସେ ତା'ର ବାମକୁ କ୍ରମାନ୍ୱୟରେ ଏକ ସମକୋଣରେ ଘୁରେ ତେବେ ତାଙ୍କ ମୁହଁ କେଉଁ ଦିଗକୁ ରହିବ? ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ପୂର୍ବ ଏହିପରି ଭାବରେ ଆମର ମାନଚିତ୍ରରେ ଆମେ କେମିତି କରନ୍ତି, ପୂର୍ବ ଏପଟେ ପଶ୍ଚିମ, ଉପରେ ଉତ୍ତର, ଏପଟେ ତଳେ ଦକ୍ଷିଣ। କାରଣ ତମେ ଯଦି ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ ମୁହଁ କରି ଠିଆ ହେବ ଦେଖିବ ତମର ବାମ ହାତଟି କେଉଁ ପଟକୁ ରହିବ, ଉତ୍ତର ଦିଗକୁ ରହିବ। ଯଦି ତମ ମୁହଁଟି ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ ଥାଏ, ଏଇଠି ଦେଖ ତମ ମୁହଁଟି ଯଦି ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ ଥାଏ ତାହେଲେ ତମ ବାମ ହାତ ସବୁବେଳେ ଉତ୍ତର ଦିଗକୁ ରହିବ। ତମେ କହିବ ଏଠି କାହିଁକି ପୂର୍ବ ହେଲା, ତଳେ କାହିଁକି ପୂର୍ବ ହେଲାନି? ଯଦି ବି ତମେ ତଳେ ପୂର୍ବ ଦିଅ ତାହେଲେ ତମେ ଉତ୍ତର କେଉଁଠି ଦେବ, ଉତ୍ତର କେଉଁଠି ଦେବ? ଉତ୍ତର ଏଇଠି ଦେବ, ଉତ୍ତର ଦକ୍ଷିଣ, ପୂର୍ବରେ ପଶ୍ଚିମ, ପୂର୍ବ ପଶ୍ଚିମ, ଉତ୍ତର ଦକ୍ଷିଣ। କାରଣ ପୂର୍ବର ବିପରୀତ ପଶ୍ଚିମ, ସବୁବେଳେ ପୂର୍ବର ବିପରୀତ ପଶ୍ଚିମ ଥାଏ, ଉତ୍ତରର ବିପରୀତ ଦକ୍ଷିଣ ଥାଏ। ତେଣୁ ତମେ ଯେଉଁ ପଟେ ବି ପୂର୍ବ ଦିଅ, ଯଦି ପୂର୍ବ ଯେଉଁ ପଟେ ବି ଦେଉଛ ତ ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ ତମେ ମୁହଁ କଲେ ତମର ଡାହାଣ ହାତ ନା ବାମ ହାତ ସବୁବେଳେ ଉତ୍ତର ଦିଗକୁ ହିଁ ରହିବ। ସେହି ଅନୁସାରେ ତମେ ମାନଚିତ୍ର କରିବ, କିନ୍ତୁ ଏଇ ମାନଚିତ୍ରଟି ସବୁବେଳେ ସବୁଠି ଆମେ ଦେଖୁ। ତା'ପରେ ଦେଖ ସିଏ କହିଲେ ଯେ ଟ୍ରାଫିକ୍ ପୋଲିସ ତାଙ୍କ ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ ମୁହଁ କରି ଠିଆ ହେଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ବାମ କେଉଁ ପଟେ ଯିବ, ଏ ଉତ୍ତର ଆଡ଼କୁ ଯିବ, ତା ବାମକୁ କ୍ରମାନ୍ୱୟରେ ଗୋଟେ ସମକୋଣ, ଏଇ ଦେଖ ଏଇଟା ହେଲା ପୂର୍ବ ହେଲା, ତାଙ୍କ ବାମ ଆଡ଼କୁ ବାମକୁ କ୍ରମାନ୍ୱୟରେ ସେ 90 ଡିଗ୍ରୀ କଲେ, ତା ମାନେ ଏଇଠୁ 90 ଡିଗ୍ରୀ ସମକୋଣ କଲେ, ତ ଏଇ ଏମିତି କଲେ ତ ଏଇଟା ହେଲା ବାମ ହେଲା, ଏଇପଟଟା ବାମ ହେଲା। ତେଣୁ ପୂର୍ବର ବାମରେ କ'ଣ ଥିଲା, ଉତ୍ତର ଦିଗ ଥିଲା, ତେଣୁ ସେ ତାଙ୍କର ମୁହଁ କେଉଁ ଦିଗକୁ ରହିବ, ତାଙ୍କର ମୁହଁ ଉତ୍ତର ଦିଗକୁ ରହିବ, ଉତ୍ତର ଦିଗକୁ ରହିବ। ତା'ପରେ ସିଏ କହିଦେଲା ଯେ ଦୁଇଟି ସମକୋଣ, ସେଇଟା ତ ଥିଲା ଗୋଟେ ସମକୋଣ, ଏଇଟା ଦେଖ ଏଇଟା ହେଲା ପୂର୍ବ, ପୂର୍ବ ହେଲେ ସେ ଏଇଟା ହେଲା ଗୋଟେ ସମକୋଣ ହେଲା, ପୁଣି ସେ ସେଇପଟୁ ବାମକୁ ଗଲେ, ପୁଣି ବାମକୁ ଗଲେ ମାନେ ଏଇପଟେ ବାମ, ପୁଣି ୟାର ଏଇପଟଟା ବି ବାମ, ତ ବାମକୁ ଗଲେ ସେ କ'ଣ କେଉଁ ଦିଗକୁ ଗଲେ, ଏଇଟା ଥିଲା ଉତ୍ତର, ତା'ପରେ ପୂର୍ବର ବିପରୀତ କ'ଣ ପଶ୍ଚିମ, ତାହେଲେ ତାଙ୍କର ମୁହଁ କେଉଁ ଦିଗକୁ ରହିବ, ପଶ୍ଚିମ ଦିଗକୁ ରହିବ। କାରଣ ପୂର୍ବରୁ ସେ ଗଲେ ଏଇଟା ଗୋଟେ ସମକୋଣ ହେଲା, ଏକ ସମକୋଣ ହେଲା ସୃଷ୍ଟି ହେଲା, ପୁଣି ବାମକୁ ଗଲେ କାରଣ ସେ ଦୁଇଟି ସମକୋଣ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ସମକୋଣ ପୁଣି ଗୋଟେ ସମକୋଣ, ଦୁଇଟି ସମକୋଣ ମାନେ କେତେ, 90 ଡିଗ୍ରୀ ମିଶାଣ 90 ଡିଗ୍ରୀ କେତେ, 180 ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ ପୂର୍ବ ପଶ୍ଚିମ କେଉଁ କୋଣ କରି, ପୂର୍ବ ପଶ୍ଚିମ କେଉଁ କୋଣରେ ଅଙ୍କନ ହେଉଛନ୍ତି, ସେମାନେ 180 ଡିଗ୍ରୀ 180 ଡିଗ୍ରୀରେ ରହୁଛନ୍ତି, ତେଣୁ 180 ଡିଗ୍ରୀ ହେବ, ପଶ୍ଚିମ ଦିଗରେ ତାଙ୍କ ମୁହଁ ରହିବ। ସେହିପରି ଭାବରେ ଦେଖ ତିନୋଟି ସମକୋଣ ସେ କରିବେ, ଯଦି ତାଙ୍କ ମୁହଁ ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ ଥାଏ ଏଇଟା ହେଲା ପୂର୍ବ, ଏଇଟା ସେ ଗୋଟେ ସମକୋଣ କଲେ, ପୁଣି ସେ ବାମକୁ ବୁଲିକିନା ପୁଣି ଏଇଟା ଆଉ ଗୋଟେ ସମକୋଣ କଲେ, ପୁଣି ସେ ସେଇଠୁ ବାମକୁ ବୁଲିଲା ପରେ ସେ ଆଉ ଗୋଟେ ସମକୋଣ କଲେ, ତ ପୂର୍ବ ଉପରେ ରହିଲା ଉତ୍ତର, ପୂର୍ବର ବିପରୀତ ରହିଲା ପଶ୍ଚିମ, ତେଣୁ ତା'ପରେ କ'ଣ ଆସିବ ନା ଦକ୍ଷିଣ ଦିଗ, ତାହେଲେ ସେ କେଉଁ ଦିଗରେ ତାଙ୍କ ମୁହଁ ରହିବ, ଦକ୍ଷିଣ ଦିଗରେ। ପୂର୍ବ ପୂର୍ବରୁ ଥରେ ଗଲେ ଗୋଟେ ସମକୋଣ, ତା'ପରେ ପୁଣି ବାମ ଦିଗକୁ ଆଉ ଥରେ ଗଲେ 90 ଡିଗ୍ରୀ କଲେ ସେଇଟା ଦ୍ୱିତୀୟ ସମକୋଣ, ତା'ପରେ ପୁଣି ପଶ୍ଚିମରୁ ଏଇପଟକୁ ପୁଣି ଆଉ ଥରେ ଗଲେ ସେଇଟା ହେଲା ତିନୋଟି ସମକୋଣ, ତାହେଲେ କେଉଁଠି ରହିଲା ତାଙ୍କ ମୁହଁ ନା ଦକ୍ଷିଣ ଦିଗରେ ରହିଲା। ତା'ପରେ ଦେଖ ଘ ପ୍ରଶ୍ନଟି, ଯେ ଚାରୋଟି ସମକୋଣରେ ସମକୋଣ ଘୁରିଲେ ତାଙ୍କ ମୁହଁ କେଉଁ ଦିଗ ରହିବ, ଯଦି ସେ ପୂର୍ବ ଦିଗରେ ଠିଆ ହେଇଥାନ୍ତି ତାହେଲେ ପୂର୍ବ ଦିଗ, ପୂର୍ବ ଦିଗରୁ ତା'ପରେ ସେ ବାମ ବାମ ପଟକୁ ଗଲେ ଏଇଟା ହେଲା ଉତ୍ତର ଦିଗ,
तो यहाँ 90 डिग्री है गोटे समकोण है पुणी उत्तर से पुणी आउ थे गोटे समकोण समकोण को गले के दुईट समकोण है कौ दिग था ना पश्चिम दिग पुणी पश्चिम से बाम पट को गले पुणी 90 डिग्री अंकन गले कौ दिग है दक्षिण दिग है पुणी सी कही तीनो ना चारोटी तीनो पुणी आउ गोटे समकोण को गले से कौट दिग रे पुणी समकोण करी पुणी पूर्व दिग रे मैंने से जो आरंभ होते से चारोटी समकोण कले के डिग्री हम देख 90 90 90 मिसाण 90 मिसाण 90 यहीपरि चारि थर 90 मिसेवा जहाँ 90 रे 4 गुणी देवा से चारिटा 90 मिसेवा जहाँ 90 रे 4 गुणी देवा से तो 9 चौ के हम 36 4 शून्य ए शून को शून रहा तेल 360 डिग्री 360 डिग्री मान आम जानते गोटे वृत्तर तार वृत्ति के डिग्री कौन सृष्टि कै ना 360 डिग्री तेल सी यदि पूर्वर रही गोल कर बुले आसवे तो भी 360 डिग्री हम तेल कौ दिग रहा सीटा पूर्व दिगू रहा मुह के दिगक रहा पूर्व दिगक रदि से चारोटी समकोण में बुलंत तापर देख 7 नंबर प्रश्नटी जे कि प्रकार कोण सृष्टि हे गोटे बिंदुरु पूर्व और दक्षिण को दुईट रश्मि अंकन कले यहीटा है गोटे बिंदु ओ पूर्व मान आम जानते यहीपट है पूर्व तापर से दक्षिण पूर्वर यहीटा है पूर्व उपरटा तो है उत्तर उत्तर तल है दक्षिण तेल दक्षिण ये दक्षिण यहीटा है पश्चिम तेल पूर्व को गले पूर्व को गोटे बिंदु रश्मि आउ दक्षिण को गोटे रश्मि है यहीपर भाव में कौ कोण है 90 डिग्री है बुझिपारल तो देख समकोण 90 डिग्री सृष्टि करापर देख जे गोटे बिंदुरु उत्तर और पूर्व उत्तर और उत्तर पूर्व को दुईट रश्मि अंकन कले एबे देख कहला उत्तर उत्तर पूर्व यहीटा देख है देख यहीटा हूँ मानचित्र आम एम अंकन करती जे यहाँ है पूर्व यहाँ है पूर्व यहाँ है उत्तर यहाँ दक्षिण यहाँ पश्चिम है तापर जो आम गोटे रश्मि अंकन करवा कि उत्तर आ पूर्व मझीरे जो गारटी ने आम कौन कह उत्तर आ पूर्व से हीपरी गार ने उत्तर आ पश्चिम मध्य कौन कह उत्तर पश्चिम दिग से हीपर दक्षिण आ पूर्व मध्य आम जब कोण अंकन करवा कौन हम ना दक्षिण पूर्व सब आगे दक्षिण पूर्व रहीपरि उत्तर पूर्व रत्तर पश्चिम रहीपर दक्षिण पश्चिम यहीटा हम दक्षिण ये कौन थी पश्चिम तो दक्षिण पश्चिम सी कहला जे प्रश्नटी कहला जे गोटे बिंदुरु उत्तर तो यही बिंदुरु गला उत्तर को तापर उत्तर पूर्व को तो उत्तर पूर्व कोटा यहाँ है आम पूर्व यहाँ पूर्व तो यहाँ है उत्तर यहाँ पूर्व उत्तर पूर्व मझे है उत्तर पूर्व तो यही कोणटी अंकन करा के आम जानते उत्तर आ पूर्वर जदि कोण अंकन हुए जदि गोटे रश्मि उत्तर को जाए आउ गोटे रश्मि जदि पूर्व को जाए तो कोणटी समकोण हम किंतु उत्तर पूर्व ठीक उत्तर आ पूर्वर ठीक मझे रोच माने से कोणटी को समदिखंड करुच्ची सामान दुई भाग में विभक्त करुच्ची तेणु उत्तर आ उत्तर पूर्वर उत्तर पूर्वर कोणटी के कोण हम 90 रो सम 90 डिग्री को जदि आम सामान दि भाग करवा के कोण पाइबा ना 45 डिग्री पाइबा 45 आ 45 मिसले के 90 हम तेणु उत्तर आ उत्तर पूर्वर कोण के 90 डिग्री 45 डिग्री सृष्टि हम तापर देख जे ग प्रश्नटी ना ख प्रश्नटी गोटे बिंदुरु पूर्व उत्तर को दुईट रश्मि अंकन कले ए गोटे बिंदुरु पूर्व तापर यही बिंदुरु उत्तर को गले कौन कोण सृष्टि है ना 90 डिग्री बा समकोण सृष्टि है देख 8 नंबर प्रश्नटी दे जे जो कोणर परिमाण तार अनुरूपक कोणर परिमाणर दुई गुण तार परिमाण परिणाम परिमाण केते सीधे जो कोण मान कोणटी आम परिमाण आम जाणी ना जो कोण प्रश्न जो कोणर परिमाण यार अनुरूप कोण यार अनुरूप कोणर मिसिले के हम दुईटी जदि ए कोण आई कोण दुईटी है अनुपूरक कोण उभय उभयर ताल 90 डिग्री हम सी देलाजे अनुपूरक कोणर परिमाणर दुई गुण आम जाणी ना अनुपूरक कोण के
ताले आमे अनुपूरक कोण को जदि एक्स नेबा कारण एई कोणटी अनुपूरक कोण ऊपर निर्भर करूची तनो जे जहा पर निर्भर करूची आमे जहार जेला स्वाधीन भाबर अछि ताकु आमे एक्स नेबा तनो जे निर्भर करूची तार स्वाधीन सहित किछ संपर्क अछि सेति पे आमे जदि स्वाधीन को जदि एक्स नेबा ताले निर्भर को आमे ता सहित किछ गुणी परिबा किबा मिसेई परिबा किबा हरि परिबा किबा फेडी मध्य परिबा त सेही हिसाब रे आमे नेबा स्वाधीन के अछि एठी ना अनुपूरक कोण ताले जेउ कोण आमे जानि नहांति तनो अनुपूरक कोण को जदि आमे एक्स नेबा ताले जेउ कोण रो परिमाण से कोण कहिछि तार अनुपूरक कोण माने किए एक्स एक्स रो कोण रो दुई गुण ताले एटा 2x हला माने एटा होची ए कोण रो अनुपूरक कोण ताले अनुपूरक कोण को जदि आमे एक्स नेबा ताले तार जो कोणटी परिमाण से पचारछि से केते कहिला ना अनुपूरक कोण रो दुई गुण ता माने अनुपूरक कोण एक्स हले एटा हबो 2x माने दुई गुण माने 2 गुण ना अनुपूरक कोण केते ना 2x ताले आमे प्रश्न अनुसार आमे जानि छथि जे 2x प्लस एक्स से समान हबो 90 तो से हिसाब रे आमे ने एई क्वेश्चन टी आमे बाहर करिबा देखो मन्ने कर देर आमे अनुपूरक कोण रो परिमाण जानि नथिबारु आमे एक्स नेले ताले मन्ने कर गोटिए अनुपूरक कोण रो परिमाण होची एक्स डिग्री ताले सेई कोणटी तार अनुपूरक कोण रो परिमाण थारु दुई गुण ताले सेई कोणटी केते हबो ना अनुपूरक दुई गुण माने 2 गुण ना अनुपूरक कोण केते ना एक्स 2x ताले आमे जानि छथि दुईटी परस्पर अनुपूरक कोण रो समष्टि 90 डिग्री ताले गोटिए हला एक्स अन्यटी केते हबो 2x हला ताले एक्स प्लस 2x समान 90 डिग्री कारण अनुपूरक कोण गोटे हला एक्स थिला अनुपूरक कोण तार दुई गुण अन्यटी ताले सेटा केते हला एक्स प्लस 2x केते हला 90 डिग्री ताले एक्स प्लस 2x केते हला माने गोटिए एक्स आउ दुईटा एक्स मिसला केते हला तीनटा एक्स केते हला 90 डिग्री ताले एक्स सहित तीन गुणन हेछि इठी हला 3x हला 90 तापर आमे एक्स को बाहर कला आमे कोन करबा देखिबो जोटा तमे बाहर करबो ता सहित जदि गुणा हेथिबो जदि गुणा नथिबो तारे सेपटु गले से हरण हबो जदि इडी हरण थिबो ताले सेपटु गले से गुणन हबो जदि मिसान थिबो ताले से फेडान हबो जदि फेडान थिबो ताले मिसान हबो एठी एक्स टी 3 टी एक्स सहित कोन हिची गुणन हेइ कछि सेति पई 3x अछि जदि प्लस थांता 3 प्लस एक्स प्लस 3 हेइ थांता जदि माइनस थांता एक्स माइनस 3 थांता जदि हरण थांता एक्स बाय 3 हेइ थांता ता माने हरण थांता किंतु एठी 3x थिबारु 3 गुणन एक्स सेति पई 3x हला देख 3x समान 90 सेति पई एक्स 3 सहित गुणा हेइ थोर एपटे गले हरण हला तेनु 90 डिग्री हरण 3 केते हबो 90 रे 3 हर केते हला तीनिके तीन तीरी न हेला तीनिके पणिकार तीन तीरी न रु न गले शून शून तेणु शून को शून बसला केते ना 30 डिग्री तो तीन रे 30 गुणले ना तीन रे 30 गुणले 90 हिजबो त 30 बहला तले एक्स हमर केते बहला ना 30 जे कि स्वाधीन थिला त जे ताहा ऊपर निर्भर थिला के थिला जे कोण रो परिमाण से थिला ए एक्स रो दुई गुण त माने 30 रो दुई गुण 30 रो दुई गुण केते त मा 2x थिला जो त दुई गुण रो एक्स जागा रे आमे 30 बसे देले केते हला 30 दुने 60 तेनु सेही कोणटी केते ना 60 डिग्री त से पचारछि ताले तार परिमाण केते ना 60 डिग्री देखो से कहिला ताको आमे एबे जानि देबा जे ठीक अछि ना नै देला से कहिला 60 ताले 60 हला तार अधा थिबो 30 कारण से कहिला अनुपूरक कोण माने एटा अनुपूरक कोण रो दुई गुण ताले 30 रो दुई गुण 3 दुने 6 60 ता उभयंकर कोण हला अनुपूरक तेनु 60 मिसाना 30 केते हबो 90 हला त उभयंकर अनुपूरक हला आमे जानि छथि हेला तापर देखिबा पर प्रश्नटी 8 नंबर ख प्रश्नटी दे जेउ कोण रो परिमाण तार परिपूरक कोण रो परिमाण रो दुई गुण तार परिमाण केते एई प्रश्नटी मध्ये से पूर्व प्रश्न भली सेठी अनुपूरक थिला एठी परिपूरक हेला ताहले आमे परिपूरक कोण को नेबा एक्स नेबा कारण आमे परिपूरक कोणटा माने स्वाधीन अछि ताले आमे के निर्भर करछि ना जेउ कोण रो परिमाण निर्भर कला ताहले आमे कोन करिया ना आमे परिपूरक कोण रो परिमाण को एक्स नै जिबा त अन्य कोणटी से परिपूरक कोण परिमाण दुई गुण सेथि पई परिपूरक कोण केते एक्स रो दुई गुण त एक्स गुण 2 केते हला 2x त दुईटी परस्पर परिपूरक कोण रो परिमाण रो समष्टि 180 डिग्री त प्रथम कोण मिसान द्वितीय कोण 180 डिग्री प्रथम कोणटी केते एक्स नै छथि आमे द्वितीय कोणटी केते ना यार दुई गुण त एक्स गुण 2 हले 2x त एक्स प्लस 2x दुईटी कोण रो समष्टि 180 हला समष्टि माने मिसान तार एक्स रे दुईटा एक्स मिसला केते ना तीनटा एक्स 3x
थ्री एक्स के 180 तो तीन ये गुण होती आम जानते ये जदि गुणन होता है हरण हम एपट जदि हरण थी सेपटे गुणन हम एपट जदि मिशाण थे फेराण हम ये जदि फेराण थी कौन हम मिशाण हम तो गुणन होता है हरण हम तो एक्स इज्कवल टू 180 हरण तीन तो 180 आम तीन हरीदे के तीन के पणिकार 18 कौटी अच्छी 318 तो 18 गले शून एक शून को शून तो दुटा शून थे गोटे शून बसला 300 है 300 तेना 0 फेरले 0 किसी ना तो कैसे आसला ना 60 तो एक्स जो 60 है तो ताले प्रथम कौन आम पाईगले 60 द्वितीय कौनटी ना एक्स दुई गुण तो एक्स इंटू 2 तो केते हला 2 गुणन 60 कारण एक्स जगह आम 60 बसइले 6 × 12 120 तो द्वितीय कौनटी परिमाण 120 आम देखीदे प्रथम कौनटी 60 द्वितीय कौनटी तार 2 गुण तो 60 2 गुण 120 केत मिसिकिना 180 है 6 × 2 = 180 ताले उभय उभयकर कौन परिपूरक